अस्सलामुअलैकुम प्यारे प्यारे बेबीज़ की प्यारी प्यारी मदर्स, कैसी हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी ठीक ठाक हूँ। ये हज करके आए हैं, हमारी गली में नेबर हैं, हमारे हमसाए हैं, तो उन्होंने आबे ज़मज़म और खजूरें भेजी हैं। बहुत अच्छा लगा मुझे, और अल्लाह पाक हर किसी को तौफ़ीक अता फ़रमाए हज और उम्रे की। बहुत अच्छा लगता है, मैं खुशी से झूम जाती हूँ जब मेरे घर में आबे ज़मज़म और खजूरें आती हैं। तो जी, यहाँ पर आज जो रूटीन मैं आपको दिखाने लगी हूँ वो फुल डे रूटीन है, गर्मियों की है। और साथ ही साथ मैं ये बताती चलूँ, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि जो जो जून और जुलाई की बारिश होती है उसमें आप नहा सकते हैं, जी भर के नहा सकते हैं। लेकिन जो अगस्त की बारिश होती है, अगस्त का जैसे ही पहला हफ्ता ख़त्म हो जाए, आगे बारिशें हों, तो आप कभी भी नहीं नहाइएगा और बच्चों को भी उस बारिश में नहीं नहाने दीजिएगा। लेकिन बारिशें आपको पता है प्री मानसून बारिशें हैं, पहले ही शुरू हो गई हैं और बहुत ज़्यादा हो रही हैं कुछ इलाकों में। तो माशाल्लाह से आज जो रूटीन आप देखने वाले हैं वो बारिश के अंदर मेरी भागम भाग देखने वाले हैं। पिछली वीडियो जो मैंने अपलोड की अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत अच्छी रैंक की, और स्टार्टिंग में तो किसी ने नहीं उसको देखा, लेकिन मैं थोड़ी डिसहार्ट हुई थी। आपको पता है एक यूट्यूबर जब उसकी वीडियो पे व्यूज़ ना आए तो डिसहार्ट नहीं होता, लेकिन जब उसकी वीडियो पे बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद येलो डॉलर आ जाए तो फिर तो बस, वो वीडियो अगर बहुत ज़्यादा निकल भी जाए तो कोई इतनी ख़ास खुशी नहीं होती, ऐसे लगता है बस एवं ही सी है। लेकिन उस वीडियो पे सब्सक्राइबर मिलते रहते हैं। बादल आप चेक कर लें, टिप्स भी मैंने आपको दे दी, और अब कुछ इंटरटेनमेंट हो जाए। जिन बच्चों को गर्मी दाने हैं ख़ास तौर पर वो तो नहा सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह बारिश में। सुबह का टाइम है, बहुत ज़्यादा सुबह का टाइम है, अर्ली मॉर्निंग यानी कि हम उठ गए थे क्योंकि बादल हवा तेज़ थी और अब्बू ने मस्जिद जाने से पहले रौला डाल दिया था और छड़ी के साथ हमें बार-बार ना ज़मीन पे छड़ी मार-मार के तो हमें जगा रहे थे। हम उठ गए और देखा कि बादल हवा तेज़ है, तो हमने कहा जल्दी-जल्दी खाना पक जाए हमारा बस। तो जी बाजी यहाँ दुआएँ माँग रही थी, या अल्लाह बारिश दे, तो मैं दुआएँ माँग रही थी या अल्लाह अभी नहीं। यहाँ पे हवा आ रही थी तो मैंने चारपाई इस तरह खड़ी कर ली और मैंने ना इसी तरह बस रफली सी रोटियाँ पका दी जल्दी-जल्दी, और सालन जो है ना रात का पका हुआ था। कद्दू का सालन था, तो बीच में मैंने बोटियाँ जो थी गोश्त गाल के ऑलरेडी रखा हुआ था भाई के लिए, वो मैंने फ्राई कर दिया और दुआएं मांग रही थी, या अल्लाह चाय भी पक जाए और दूध भी ऊपर रख दूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह नाश्ता बिल्कुल हमारा कंप्लीट हो चुका है, और जी अब दूध मैं रख चुकी हूँ। तकरीबन 8:15 का टाइम है और बारिश मूसलाधार हो रही है, यानी कि मुसलसल बारिश हो रही है। काम वालियाँ भी आ चुकी हैं, अल्लाह का शुक्र है। मुझे लगा था आज छुट्टी करेंगी और मेरी तो बस हो जाएगी, भाग-भाग के माशाल्लाह इतना बड़ा घर है, तो मेरी तो बस हो जाती है जब मैं सफाइयाँ करने लग जाती हूँ। तो फिर लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से आ गई, और आंधी तूफ़ान आप देख रहे हैं किस तरह दरख्त झूम रहे हैं कैसे, और जी ऐसे लगता है जैसे बिल्कुल ज़मीन को आके छू लेंगे। और बारिश भी आप देख रहे हैं माशाल्लाह से बारिश कितनी ज़्यादा हो रही है, और मैं कभी इधर कैमरा लेके खड़ी हो रही थी, कभी उधर, और बच रही थी भाई से, क्योंकि 2 छोटे भाई जो है ना हवेली में रहते हैं और एक भाई ऑलरेडी ज़्यादातर हवेली में होता है, और उससे ज़्यादा डर लग रहा था। यहाँ पे काम वाली से मैंने कहा हुआ था बाजी एक सूट धो दे मेरा, क्योंकि आज मैंने अपने घर जाना था गुजरांवाले, तो फेरा मारने के लिए बच्चों के पास। तो मैंने कहा बाजी मेरा एक सूट धो दें ताकि खुशक हो जाए। तो पिछले टाइम तक अल्लाह करे बारिश रुक जाए तो 4 बजे भी मैं निकलूँ तो इंशाल्लाह से अब मैं पहुँच जाऊँगी तकरीबन 6 बजे तक और 6:30 बजे तक। तो वो वाली सूट धोने लग गई काम वाली, तो यहाँ पर मैं जो हूँ बारिश की बूंदों के साथ मैं खेलने लग गई और हाथ के ऊपर बारिश को महसूस करने लग गई, और बच्चों से कह रही थी कि आप भी देखो। तो बच्चे ज़िद कर रहे थे खेलने की, माशाल्लाह से बड़ा सारा घर है और काम करते-करते बस हो जाती है इंसान की, और मैं कैमरा लेके कभी इधर तो कभी उधर। जी अल्हम्दुलिल्लाह से दूध मैंने चूल्हे के ऊपर रखा हुआ है, और जो दूसरा चूल्हा है हमने ऑलरेडी एक्स्ट्रा चूल्हे बना के रखे हुए होते हैं मिट्टी के। अल्हम्दुलिल्लाह से सिलेंडर भी है बड़ा सारा, लेकिन हमने चूल्हे रखे हुए होते हैं और कोई एक्स्ट्रा मतलब कमरा नहीं है जिसके अंदर लकड़ियाँ वगैरह की आग जला सकें। बस बरामदे में ही कर लेते हैं चूल्हा ऐसे वक्त में। और मैं अब बरामदे में आ चुकी हूँ। माशाल्लाह 6 कमरों का बरामदा है, बड़ा बड़ा सारा है, जिस तरह सेहन बड़ा है। अच्छा, यहाँ पे मुझे ना बचपन बहुत ज़्यादा याद आता है जब बारिश होती है उधर, और बाजी जो हैं वो दवाई खा रही हैं खाना खाने के बाद, नाश्ते के बाद, और यहाँ पे भाई ने ववेला कर दिया। भाई कह रहे हैं ट्रैक्टर के ऊपर गिलास नहीं दिया, तो मुझे बड़ी खुशी हुई। मैं बाकी गई, मैंने कहा गिलास देती हूँ, कैमरा ऑन है और मैं तो बारिश के मतलब बारिश में ही गिलास दूंगी। तो देखा तो ऑलरेडी गिलास था। बाजी बता रही हैं कि मैंने बच्चों से कहा था। तो अब भाई चले गए हवेली में, तो यहाँ पर मैं जो हूँ वो देख रही थी कि पंखे के ऊपर पानी आ रहा है, तो ये आगे भी आ सकता है इसकी मोटर के ऊपर भी। तो मैं इसे थोड़ा सा इधर कर रही हूँ। पहले मैंने चारपाई इधर की है, फिर मैं पंखा खींच के इधर करूँगी।
अच्छा सुना था कि 14 अगस्त वाले दिन बारिश होती है, तो बारिश जो है ना 14 अगस्त से पहले ही आ रही है और हमारी तरफ से हैप्पी इंडिपेंडेंस डे और जी इन एडवांस। और यहाँ पे मैं तो बाहर आ चुकी हूँ कैमरा लेके, तो देखिए ज़रा बाहर का हाल माशाल्लाह से। और मैंने जुगाड़ क्या लगाया लगाया हुआ है, ये डब्बा मैं आपको दिखा रही हूँ, लोहे का मिठाई वाला डब्बा है, शायद इसमें मिठाई वगैरह वो जो मुल्तानी सोन पता नहीं क्या हलवा होता है। तो जामन के नीचे मैं आ गई हूँ, बच्चे यहाँ आए हुए थे लोगों के, और जो हमारे बच्चे हैं वो उनको कह रहे थे चले जाओ घर। और जी डॉगी खुले हुए थे कि कहीं आपके पीछे ना लग जाएँ कुत्ते। यहाँ पे बचपन याद आता है बहुत ज़्यादा, और जी बचपन जहाँ गुज़रा होता है वहाँ वो वाली जगह नहीं इंसान को भूलती। और बचपन में इस तरह आंधी तूफ़ान जब आई तो मैं और मेरा छोटा भाई जो थे बड़े भाई के पास गए हुए थे, तो बड़ा भाई जो है ना वो दूसरे रास्ते से घर को आ गया था और हम पीछे रह गए थे। तो वहाँ इतनी आंधी आई, इतना तूफ़ान और बारिश, सावन का मौसम था और बस क्या कहें। तो इतना रो रहे थे हम, और बिल्कुल नीचे जो थे वो चौपायों पे चल रहे थे, बैठ गए थे, बैठ के चल रहे थे। और फिर बाजी को पता चला कि बच्चे घर नहीं आए, तो बाजी बाहर निकली और बाजी फिर छोटे भाई को उठा लिया, तो मैं वैसे ही साथ चलती हुई रोती हुई आ रही थी। तो आज भी हमें याद आता है अगर बाजी ना जाती तो हमारा क्या होता। अच्छा जी, यहाँ पे बच्चों को, हमारे बच्चे हैं वो घर आ गए थे और यहाँ खड़ी मैं कैमरा लेके खड़ी हूँ, ये देखिए आप। और ये चारपाई गीली हो गई है, और ये चारपाई हमने जानबूझ के इधर रखी हुई थी, रफली सी चारपाई है, एक्स्ट्रा चारपाई है। बच्चे घर जा चुके हैं, तो यहाँ पे मेरा छोटा भतीजा जो था वो जा रहा था और मुझसे माफ़ियाँ माँग रहा था, ये देखिए ज़रा स्टाइल इसका। तो मैं इसे भी कह रही थी कि बस करो अब ना नहाओ, सर्दी लग जाएगी। और फिर कहता है फूफो कोई बात नहीं, अंडे उबाल देना, इतने तो पड़े हुए हैं। और मुझे कह रहा है फूफो मुझे तो माफ़ ही रखिए। तो इसके माफ़ी माँगने का ज़रा अंदाज़ देखें कैसे स्टाइल मार रहा है। और इतनी माशाल्लाह बारिश हुई, इतना मज़ा आया, ये देखिए ज़रा। तो कह रहा है मुझे तो माफ़ ही रखें। मुझे जी मैं यहाँ घर का रुख कर रही हूँ, घर को चलते हैं, अब देखते हैं कि घर में क्या हो रहा है। और जी मैं सारा दिन की रूटीन आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बारिश बादल सारा दिन ही रहे और क्या-क्या होता रहा हमारे साथ, और मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैं घर को जा रही हूँ। और मुझे टेंशन लगी हुई है कि कहीं जो है ना बारिश मेरे कैमरे के ऊपर ना पड़ जाए। तो बात के बाहर से अब घर आ चुके हैं और नहा रहे हैं। पहले भाई भी नहा रहे थे, फिर वो चले गए। और ये देखिए यहाँ पर ना बच्चों ने बड़ा मतलब क्या हुआ था, खुश हो रहे थे और चाचू को भी आवाज़ें दे रहे थे कि चाचू जी आ जाएँ, आप भी नहाएँ। और ये मेरा बड़ा बेटा देखिए ज़रा, इसके काम देखें ज़रा। और ये इतना खुश हो रहे थे, पुरजोश थे, इतना इन्होंने एंजॉय किया और ये बहुत ज़्यादा मतलब मस्तियाँ कर रहे थे और इतने अच्छे लग रहे थे। तो यहाँ पे भाई आ गए हैं, तो भाई जो है ना इसको बहुत अच्छा लग रहा था। ऊपर से परनाला जो है ना वो पानी आ रहा था, पंजाबी में परनाला कहते हैं इसको। और ये जो है ना एक्स्ट्रा पानी जहाँ से निकलता, मतलब कि ज़्यादा भर जाए छाता तो फिर इधर-उधर से निकलता है, वो वाला आ रहा था। तो मुझे याद आया, बल्कि मुझे क्या याद आया, मुझे आप ही ने बताया कि चूल्हा जो है ना वो नंगा है तो वो गीला होके टूट जाएगा। तो फिर मैंने कहा उसके ऊपर टापी दे देती हूँ। और फिर मैंने जो है ना बच्चों से कहा कि टब पकड़ के लाओ, तो फिर ये वाले टब जो है ना मैं बड़े वाला जो दे देती हूँ, क्योंकि चूल्हा काफ़ी बड़ा ज़्यादा है। और इस चूल्हे को जब मैंने इमरजेंसी बनाया धुंधों के मौसम में, तो फिर वो वाली वीडियो भी शेयर की थी। तो यहाँ पे भाई मुझे बुला रहा है, कह रहा है इधर आके वीडियो बनाओ। और साथ में मुझे स्टाइल भी बता रहा है किस तरह कैमरा यहाँ पे लगाओ। यहाँ पे भाई टिकटॉक की वीडियो बनाते हैं, तो माशाल्लाह से बहुत अच्छा अंदाज़ है भाई का। और भाई कह रहे हैं कि ऐसे-ऐसे बनाओ। तो फिर ये देखिए यहाँ पे जब मैं कैमरा लेके आई तो मैं बड़ा हैरान हुई और खुश भी हुई। यहाँ पे बारिश बिल्कुल ऐसे लग रही थी जैसे बिल्कुल मसनूई बारिश हो और बिल्कुल हकीकी बारिश ही नहीं लग रही थी। तो भाई ने हवेली का दरवाज़ा बंद कर दिया, छोटा-सा दरवाज़ा है इधर को हवेली की तरफ, और भाई ने बंद कर दिया। भाई कहते हैं आप बेफ़िक्र होके यहाँ बनाओ, दूसरा भाई नहीं आएगा, जब आएगा तो पता चल जाएगा, जल्दी से भाग आना। तो यहाँ पे बच्चों के काम देखें, और ये मेरा बच्चा स्टाइल मार रहा है, कह रहा है मक्का मदीने में जब सफाई करते हैं ना तो मम्मा जी ऐसे करते हैं भाग-भाग के। तो यहाँ पे इसे भागना बहुत अच्छा लग रहा था। माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा बारिश हुई, हम लोग बहुत खुश थे, सब भी बहुत खुश थे, क्योंकि मुंजी की फसल आपको पता है लगाई हुई है। और ज़िम्मेदारों को ये जो बारिश होती है बहुत ज़्यादा पसंद होती है, बल्कि बारिश किसको पसंद नहीं, हर किसी को पसंद है। और जो रेन लवर हैं उनको तो ये वाला सीन बहुत पसंद आएगा, क्योंकि बारिश को देखना, बारिश की रिमझिम बहुत अच्छी लगती है। आगे चल के मैं आपको बारिश की रिमझिम की आवाज़ भी सुनाऊँगी। और पता है अक्सर अच्छा लगता है कि रात को बारिश हो रही हो तो बंदा आराम से खेस लेके पंखे के आगे सो रहा हो, और बारिश की आवाज़ जो है ना हल्की-हल्की कानों को पड़ रही हो, तो कितना अच्छा लगता है, कितना सुरूर मिलता है, कितनी खुशी मिलती है कि बारिश हो रही है और सुबह को मौसम अच्छा हो जाए। तो ये वाला सीन बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे माशाल्लाह से बहुत अच्छी वीडियो जो है ना वो मुझे बनाने को मिल गई बारिश की, और मुझे मौका मिल गया। मैंने आपको बाहर का सीन भी दिखा दिया, बाहर भी आपने देख लिया बारिश हो रही है तो किस तरह से हो रही है। ये माशाल्लाह
पास इतना बड़ा सारा घर है, छत पे जाने की इजाज़त नहीं है, भाई वगैरह नहीं जाने देते, वरना मैं छत पे जाके आपको दिखाती। हाँ, अगर भाई वगैरह घर ना हों, दाद-दूँ लग जाए तो फिर मैं चले जाती हूँ छत पे और बाकी बाजियाँ भी चले जाती हैं। और यहाँ पे बारिश थोड़ी-सी रुकी थी, तकरीबन 12 सवा 12 का टाइम था, तो भाई बाहर गए तो भाई को ना गुड़िया पसंद आई दुकान पे, तो वहाँ से गुड़िया भेजी भाई ने और छोटी भतीजी के लिए, तो ये माशाल्लाह से बहुत खुश हुई थी और बहुत खेल रही थी इसके साथ। इस घर में 2 भाइयों के बच्चे होते हैं, तो एक भाई के बच्चे जो हैं वो गए हुए हैं अपनी मामू के यहाँ, तो ये अकेली है भतीजी, तो इसके लिए भाई कुछ ना कुछ भेजते रहते हैं, यानी कि इसका चाचू। तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, ये इतना प्यारा खेल रही थी और गुड़िया भी बिल्कुल इसके साइज़ की थी, इतनी बड़ी सारी गुड़िया थी माशाल्लाह, और कहती है फूफो इसकी पिक्चर बनाएँ। तो ये जब खेल रही थी ना, मैं इधर-उधर काम करने लगी, तो मैंने जब इसको देखा ना खेलती हुई, तो मैं जल्दी से इसके पास गई। मैंने कहा ये देखिए ऐसे लग रहा है छोटा-सा बच्चा, छोटा-सा काका बिठाया हो पीछे और ये इसने गाड़ी या मोटरसाइकिल अपने तौर पे बनाई हुई है, तो इसके पीछे बिठाई हुई है और मुझे बचपन याद आ रहा है। हम जब गुड़िया के साथ खेला करते थे तो बहुत ज़्यादा कज़नें थी, तो सब लोग बहुत ज़्यादा खेलते थे, तो फिर बीच में मेरे भाई जो हैं वो हाफ़िज़ कारी बन गए। तो उन्होंने मना करना शुरू कर दिया कि गुड़िया के साथ ना खेलें आप, और आप जो है ना नमाज़ सबक पढ़ा करें। तो सारी कज़नें जो है ना वो बोर होने लग गई। तब वो बचपना ही कुछ ऐसा था, वो एज ही कुछ ऐसी थी कि खेलना ही पसंद था, वो भी गुड़िया के साथ, और इतने ज़्यादा गुड़िया के कपड़े वग़ैरह बनाए हुए थे और हम सोचते थे कि अगर हमने ना खेला तो इन चीज़ों का क्या बनेगा। यहाँ पे तकरीबन 1:30-2 बजे का टाइम था और भतीजा जो है भाई के पीछे गया तो दुकान से रस लेके आ गया, फूफो जी चाय बना दें, अब्बू भी कह रहे थे चाय बना दें। तो आपको तो पता है गाँव में चाय कितनी ज़्यादा बनती है, अल्हम्दुलिल्लाह से अपनी हवेली होती है, भैंसें होती हैं, गायें वगैरह। और जी पानी नहीं था, तो ये आपको बर्तन नज़र आ रहे हैं रसों के पीछे, ये मैंने रखे हुए हैं बारिश में ताकि पानी भर जाए। तो बर्तन भी धुलने वाले हैं, तो मैंने क्या किया कि चाय मैंने बनाई तो इसी तरह, पोनी दूसरी धोने वाली थी, तो इसी तरह मैंने बर्तनों में इनको डाल के दे दी। और जी दोस्तों, यहाँ तक आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो पसंद आए ज़रा सी भी तो वीडियो को लाइक कर दें। ज़रा सी बारिश आपको पसंद है तो इसको लाइक कर दें। यहाँ पे आज हम दाल बना रहे हैं, दाल माश की, और रखी हुई थी तो फिर अचानक से बारिश आ गई, शाम हो चुकी है और ये आप देख सकते हैं कि आग चूल्हे में जल रही है। फिर से हमने जला दी थी और फिर हम अब अंदर ले गए हैं, चूल्हा बरामदे में फिर चीज़ें ले गए हैं। घुटन काफ़ी ज़्यादा थी और लाइट भी नहीं थी, तो फिर हम क्या करते। और यूपीएस से हल्के-हल्के बल्ब जो हैं 1-2 वो जल रहे थे, वही हमने जलाए, पंखे बंद थे। इतनी गर्मी थी और क्या बताएँ आपको, लेकिन बरामदे में आग जला के खाना बनाना पड़ा हमें और इतनी गर्मी लग रही थी और सारा सेक जो था, सारी गर्मी जो थी वो कमरों में जा रही थी और पंखा कोई है नहीं था, जस्ट 1-2 लाइटें जल रही थी यूपीएस से। और जी ये देख सकते हैं आप कि हमने फिर इधर को कर लिया और ये कमरे हैं, धुआँ वगैरह भी जहाँ नहीं चल रहा। तो माशाल्लाह से ये देख सकते हैं आप कि बारिश की रूटीन मैंने आपके साथ शेयर की है पूरे दिन की। और ये शाम का टाइम है, तकरीबन 7:30 बजे का टाइम है, तो अभी भी मूसलाधार बारिश है और बहुत ज़्यादा बारिश हुई और बहुत मज़ा आया। खेत तो भर ही गया, लेकिन बाहर मगर आपको यहाँ पर पूरी बारिश जो है वो नज़र आ रही है। पूरी बारिश आपने मेरे साथ देखी, सुबह से लेकर शाम तक आप मेरे साथ रहे। आपको मेरे साथ रहना कैसा लगा आपको और पता है, शादी से पहले जब बारिश होती थी ना, तो हम चीज़ें रखने लगते थे, तो हम कहते थे ले ये चीज़ें कहाँ रखें, तो हमारी अम्मी जान कहा करती थी ना शुक्रिया, अल्लाह का शुक्र अदा किया करो। जिन लोगों के एक ही कमरा है उनको देखो। और जी हमें अपनी कज़न याद आती थी, क्योंकि चाचू का एक ही कमरा था, तो हमें लगता था बस पूरी दुनिया में एक यही घर है जिनका एक ही कमरा है। तब हमारा आना जाना नहीं हुआ करता था रिश्तेदारों में की तरफ, और हमें नहीं पता था लोग किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और हमें अपनी कज़न पे बहुत तरस आता था और उसके लिए दुआएं करते थे। और आज इतनी देर बाद वही चाचू की बेटी मुझे मिली और बता रही थी भाइयों ने घर शुरू किए हुए हैं, एक ही कमरे में उन्होंने इतने साल गुजार दिए। अल्लाह हाफ़िज़।